दूसरा काटूंगी। नहीं, क्या नाम उनका जो लड़ रहे थे? वो एनडीटी वाले। क्या नाम? वो संजीव चौधरी जो आपसे चौधरी, संजीव चौधरी। जैन वाले चौधरी हैं। श्री जैन साहब से बना। सब हो गया, दूसरा काटूंगी। अब एक काम करो, में आए हैं, क्या है पूरा मसला? ये पहले जो जांच की थी केवल कोल्ड ड्रिप सीरीज तक जांच का दायरा सीमित था। अब कोल्ड ड्रिप की जांच पूरी होने के बाद अब श्रीसन कंपनी के जो दूसरे प्रोडक्ट हैं उन पर भी जांच करी जा रही है और इनकी सारी सैंपलिंग करके भोपाल टेस्टिंग के लिए भेजी जाएगी। बाकी सारा माल जब्त करके कल न्यायालय से कस्टडी ली जाएगी। कुल कितना अनुमानित माल है इनके पास? किस प्रकार की दवाइयाँ हैं? क्या और भी शॉप में? अभी काउंटिंग चल रही है। लगभग ऐसा अंदाजा है कि 15 से ज़्यादा प्रोडक्ट हैं श्रीसन कंपनी के। आपने और भी शॉप्स में कार्रवाई की थी? जी हाँ, कल करी थी। पुनः एक बार बैठे हैं कटारिया फार्मास्यूटिकल्स में, क्या है पूरा मसला? जी, हमने 5 तारीख को यहाँ पर श्रीसन कंपनी की कोल्ड ड्रिप सिरप जो है उसको पहले ही 2 तारीख को फ्रीज कर चुके थे और रिपोर्ट आने के बाद 5 तारीख को दुकान सील करी थी। अब चूंकि कोल्ड ड्रिप सिरप की जांच पूरी हो चुकी है, अब कोल्ड ड्रिप श्रीसन कंपनी के जो अदर प्रोडक्ट हैं अब इनको भी जांच के दायरे में ले लिया गया है। तो इनकी भी सब टेस्टिंग कराने के लिए भोपाल सैंपलिंग करके भेजा जा रहा है। और इस तारतम्य में कल परसों से भी श्रीसन कंपनी की जो दूसरी दुकानों पे थे प्रोडक्ट वहाँ से भी फ्रीज किए गए हैं। और चूंकि ये डिस्ट्रीब्यूटर है, यहीं से सारी जगह गई हैं, तो अब इनके यहाँ भी पूरे श्रीसन कंपनी के जितने भी प्रोडक्ट है सभी को फ्रीज सील किया जा रहा है और सीज करके जब्त करके न्यायालय से कस्टडी लेंगे। अगर कुछ बताएं, अनुमानित कितने प्रोडक्ट इनको मिले हैं आपको यहाँ मिले? अनुमानित 15 से ज़्यादा प्रोडक्ट है। बाकी अभी कार्रवाई जारी है। जैसे ही कार्रवाई पूरी हो जाएगी तो पूरा डाटा आ जाएगा निकल। प्रोडक्ट में क्या क्या है कुछ बता पाए तो? टैबलेट, कैप्सूल, सिरप सभी चीज़ें हैं। ये सब श्रीसन कंपनी की? जी, सारी श्रीसन कंपनी की हैं। आगे की क्या कार्रवाई है? आगे इसको जब्त करके हम न्यायालय से कस्टडी लेंगे और फिर जो भी न्याय सम्मत कार्रवाई होगी नियम पूर्वक वो करेंगे। तो आप अपना काम कर रहे हैं, देखो हम अपना काम कर रहे हैं। तो अंदर बैठ के लिखूँ उनको? हाँ, चार्जिंग पे दबाना पड़ेगा इसको अंदर। अच्छा, वहाँ से? हाँ, पर्टिकुलर पैसे बच्चे अलग रखते हैं ना। सुमत भी कहाँ गए? क्यों सुमत वही नीचे। ये तो रब वर्क कर रहे हैं। ये तो रब वर्क कर रहे हैं। फाइनल लैपटॉप में चलाएंगे।